Hello, this is Kavita Kundra and we are here for IGNU MSc-DFSM Physiology, the Immune System. So this is the new chapter we are starting. The immune system, everybody knows. Till now, everybody would be knowing that what exactly the immune system is and what are the functions. In layman language, we say that immune system protect us through against the diseases, microbes, viruses that are harmful for our body. There are so many microorganisms that sits in our body and do very good functions, but there are certain bacteria, certain microorganisms, microbes, viruses that is harmful for the body. So in that case, our immune system, whenever these microbes or any kind of infections enter in the body, then the immune system becomes active and fight against it. So one name you might be knowing, the WBC, that is white blood cell, is very, very important factor for that. So let's start. So in day-to-day life, through water, air, food, humans are forced to encounter many dangerous microbes. To fight against these microbes, there are amazing protective mechanism called immune system. And the study of immune system is called immunology. Like study of life is called biology. Study of physical objects known as physiology. So likewise, if you go for further studies in immune system, then it is known as immunology. You will study about immunology. Logy means study of immune systems. Okay. So immune system protect us from millions of microbes, toxins, parasites. There are three different ways immune system protect us. So what are they? It creates barrier that prevent bacteria and viruses from entering our body. So when we have certain barrier, nothing can enter like this. Okay. So this is a very, very complex and improved system of our body, that no one can enter as it is. There are certain things that protect us from harmful things from outside, like environment and all. If a bacterium or virus does get into the body, by chance if they enter, like we get viral fevers, bacterial infection, so in that case, the immune system fight against and stop them to reproduce. So immune system becomes active and kill that bacteria. And if virus and bacteria reproduce, and if by chance, if they are not able to kill all the bacteria, like certain fevers are there and infections are there when you are sick, weak. So that means your virus and bacteria is in the body. They are developing. Okay. So they are reproducing. So in that case, the system is in charge of eliminating it. So system is doing everything to get eliminated from that infection. So what are the components, main components of immune system that come into picture when infections are there? Then it is the spleen, lymph system, bone marrow, white blood cells, antibodies, complement system and hormone. In newborn babies, thymus gland is very important. If thymus gland is not working in newborn baby, the baby can die and will die because they don't have immune system. You must have listened that that babies ko aapko cold se bachana hai, garam sard se bachana hai, agar garmi bhi hai tab bhi unko thand ke kapde dal ke rakhte hain. Why it is so? Because they can catch easily infections from outside. The spleen filters the blood looking for the foreign cells. If the spleen is missing, then the person get easily sick. तो जो जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं, बहुत ज़्यादा बीमारियाँ उनको होती हैं नॉर्मल से ज़्यादा. सो हो सकता है कि उनका स्प्लीन इन्फेक्टेड हो. बोन मैरो, आपका जो बोन के अंदर का मैरो है, दैट प्रोड्यूस न्यू ब्लड सेल्स, बोथ रेड एंड वाइट. दोनों तरह के ब्लड सेल्स उनके अंदर होंगे, रेड भी होता है, वाइट भी होता है. इन केस ऑफ रेड ब्लड सेल्स, द सेल्स आर फुली फॉर्म्ड इन द मैरो देन एंटर द ब्लड स्ट्रीम. तो रेड ब्लड सेल के केस में सेल वहीं पे बनता है, मैरो के अंदर बनता है, और जब बन जाता है पूरा तो वो ब्लड के अंदर चला जाता है अपना काम करने के लिए. वाइट सेल्स की बात करें तो वाइट सेल मैच्योर कहीं और जाके होता है. सो द बोन मैरो प्रोड्यूसेस ब्लड सेल फ्रॉम द स्टेम सेल एज दे ब्रांच ऑफ टू मेक द डिफरेंट सेल्स.
डिफेंस मैकेनिज्म कैन बी ऑफ टू टाइप्स. तो डिफेंस मैकेनिज्म क्या है, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने वाला जो सिस्टम है, जो मैकेनिज्म है, वो दो तरह का होता है. वन इज नॉन स्पेसिफिक डिफेंस मैकेनिज्म, वन इज स्पेसिफिक डिफेंस मैकेनिज्म. नॉन स्पेसिफिक लाइन ऑफ डिफेंसेस, उसमें कौन कौन से सिस्टम्स आ जाते हैं जो हमारी बॉडी में ऑलरेडी प्रेजेंट है, बट ये ऑलरेडी नेचुरली प्रेजेंट है, उनका कोई स्पेसिफिक वर्क नहीं है. तो इसमें होता है आपका फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस के अंदर आएगा स्किन के हॉर्नी लेयर्स होती हैं, म्यूकस मेम्ब्रेन्स होती हैं, सिक्रीशन ऑफ स्किन और म्यूकस में जो सिक्रीशंस होती हैं वो है, एंड स्किन एंड गट बैक्टीरिया. गट मींस डाइजेशन, डाइजेस्टिव सिस्टम में जो बैक्टीरियाज प्रेजेंट हैं वो. सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस जो है स्पेसिफिक है, जैसे फेगोसाइट्स हैं, कोई इन्फेक्शन आ गई तो उसको फेगोसाइट खत्म करता है. इन्फ्लेमेटरी है, फीवर्स हैं, जैसे फीवर्स इज ऑल्सो सिम्टम ऑफ इन्फेक्शन, कि आपका इम्यून सिस्टम और वो बैक्टीरिया या माइक्रोब या वायरल वायरस आपस में लड़ रहा है, दैट इज़ वाई इट इज़ इंक्रीजिंग द टेम्परेचर. देन इंटरफेरॉन्स होते हैं, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम्स होते हैं, नेचुरल किलर सेल्स होते हैं. नेक्स्ट वन इज थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस, दैट इज एंटीबॉडीज एंड लिम्फोसाइट्स, जो हमारे नॉर्मली टेस्ट में आता है. अगर आपको कोई इन्फेक्शन होता है, देर मस्ट बी ब्लड सेल्स जो हम करवाते हैं, और उसमें आपका एंटीबॉडीज़ का रिकॉर्ड आता है कि एंटीबॉडीज़ आपकी कितनी बढ़ी हुई हैं. जितनी बढ़ी हुई हैं उसे पता चलेगा कि आपको इन्फेक्शन कितना हुआ है. इसी तरह से लिम्फोसाइट्स काउंट हम देखते हैं कि लिम्फोसाइट्स काउंट अगर आपका बढ़ गया है, दैट मीन्स लिम्फोसाइट बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं. तो बढ़ने का कारण क्या है, कि आपकी बॉडी में कोई इन्फेक्शन है. तो दीज आर द थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैकेनिज्म्स. Now it is non-specific defense mechanism. It resists infection in two ways, by blocking the entry of pathogens into the body through external mechanism, and otherwise destroying the microbes if they enter the body through means other than the antibodies. Like resist करेगा ये infection को, या पहले block ही कर देगा. दो तरह से काम करेगा, जैसे एक तरह से ये ब्लॉक कर देगा, एंट्री होने ही नहीं देगा एक्सटर्नल मैकेनिज्म की वजह से. अगर एंटर माइक्रो, सेकेंड क्या है कि अगर माइक्रोब एंटर हो गया, देन एंटीबॉडीज़ की मदद से वो उसको डिस्ट्रॉय करेगा. इट इज़ वेरी इजी एंड इंटरेस्टिंग टॉपिक कि आपको इन्फेक्शन जो भी होता है वो किस तरह से डिस्ट्रॉय होता है. सो दिस इज़ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, अगर आप ध्यान से सुने तो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है. So next one is external defense mechanism. It comprises of physical and chemical barriers to entry of the pathogen. तो barrier एक external defense mechanism, हमारे बाहर का mechanism जो कि रोकेगा कि कोई microbes या infections आपके अंदर ना जाएं. जैसे physical barriers में क्या आएंगे, हमारा सबसे पहले तो skin, हमारी skin के अंदर ऐसे ही थोड़ी कोई enter कर जाएगा. तो physical barriers भी दो तरह के हैं, एक है skin, एक है mucus. स्किन क्या है वो पता है सबको कि इट इज़ द आउटर लेयर कंसिस्ट ऑफ डेड केराटिनाइज्ड सेल, दे आर हार्ड. हार्ड होता है स्किन को अगर छू के देखें तो वो हार्ड है, सॉफ्ट तो है नहीं. एंड फाइब्रस प्रोटीन है जो किससे बना हुआ है, केराटिन से बना है इंस्टेड ऑफ स्मॉल सॉफ्ट प्रोटोप्लाज्म. सेकेंड है म्यूकस मेम्ब्रेन. जितना भी हमारा सिस्टम है अंदर का, डाइजेस्टिव है, यूरिनरी है, जेनिटल्स हैं, रेस्पिरेटरी है, वो ओपन है या तो वन एंड पे या दोनों एंड्स पे. तो दीज मेम्ब्रेन रेजिस्ट द एंट्री ऑफ पैरासाइट. सो वो जो मेम्ब्रेन्स है, म्यूकस मेम्ब्रेन जो लगी हुई है आसपास में, तो हमेशा वो एंट्री ऑफ पैरासाइट को रोकेगा. म्यूकस इज क्लियर स्टिकी सब्सटेंस एंड हैज ग्लाइकोप्रोटीन एंड वाटर. GIT, दैट मीन्स द गेस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक. द माइक्रोब्स इफ एंटर इन द ट्रैक थ्रू माउथ. सपोज कीजिए कि कोई एंटर कर गया माउथ में एंड एलिमिनेटेड बाई स्पटम. तो एंटर कर गया तो वो एलिमिनेट कर जाएगा स्पटम से. द कोटिंग ऑफ द म्यूकस ओवर इंटेस्टाइनल लाइनिंग ऑल्सो ट्रैप्स द माइक्रोब्स. उसके ऊपर भी जो कोटिंग हुई है वो भी आपके माइक्रोब्स को ट्रैप करेगा. रेस्पिरेटरी ट्रैक. माइक्रोब्स आर ट्रैप्ड बाय हेयर मेश ऑफ द नॉस्ट्रिल. तो रेस्पिरेटरी, अब आप सांस ले रहे हैं, लगातार सांस ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं, ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं, तो जब आप इनहेल कर रहे हैं तो ऐसा थोड़ी है कि सारे बैक्टीरियाज आपके अंदर चले गए और एक्सहेल करते हैं बाहर आ गए, वो नहीं है सिस्टम ना. तो इस वो कैसे आपका सिस्टम रुका है, क्योंकि अंदर आपके लाइनिंग ऑफ हेयर्स हैं, छोटे छोटे हेयर्स हैं जो बैक्टीरियाज को अंदर जाने से रोकेगा. आईज सिक्रीशन ऑफ द फ्रॉम द ट्रियर ग्लैंड, फ्लिकरिंग मूवमेंट ऑफ आईलिड्स, ये भी आपका मूवमेंट को रोकेगा. जैसे आपको एकदम से
कोई कीड़ा आ गया या आपको कोई इंसेक्ट आ गया, कोई माइक्रो, एकदम से आपकी आँख बंद हो जाती है. तो दैट इज ऑल्सो द सेम थिंग, नो, दैट इज योर डिफेंस मैकेनिज्म. इंटरनल ट्रैक्ट, सलाइवा है, डाइजेस्टिव जूसेस हैं, बाइल है, यूरिन है, कि स्वीप एंड ट्राइप द माइक्रोब अवे, तो वो भी माइक्रोब्स को भगा देते हैं. केमिकल बैरियर्स, द स्किन एंड म्यूकस मेम्ब्रेन सिक्रीट केमिकल्स दैट डिस्पोज द पैथोजेंस, दीज इंक्लूड्स. अब केमिकल में क्या होगा, केमिकल में आपकी बॉडी में से जो केमिकल निकलेगा उसकी बात हो रही है. तो वो बॉडी से केमिकल कहाँ से निकलेगा, सबसे पहले स्किन से निकलता है. स्किन से क्या निकलता है, और स्किन से आपके ऑयल निकलता है, आपने देखा होगा ऑयली स्किन है, स्वेट होता है, पसीना निकलता है ना, सेबेशियस ग्लैंड से या सोपोफेरियस ग्लैंड से. उनके अंदर क्या होता है, ये जो चीज़ें निकलती हैं, ऑयल्स हैं या पसीना है या स्वेटिंग है, जो किस क्या निकलता है उसके अंदर, उसके अंदर होता है फैटी एसिड्स एंड लैक्टिक एसिड्स, जो कि एक सरफेस ऑफ स्किन को एसिडिक बना देते हैं, जिसकी वजह से माइक्रोब्स एंटर नहीं कर पाते. सेकेंड है लाइसोसोमल एंजाइम्स ऑफ द स्किन है बैक्टीरियासाइडल इफेक्ट. नेक्स्ट है आपका सलाइवा. सलाइवा मीन्स आपका थूक. इट कंटेन्स माइक्रो ऑर्गेनिज्म दैट आर नॉट द नॉर्मल इनहेबिटेंट्स. डेड माइक्रोब्स आर पैसिफली फ्लश्ड बाय बैक्टीरिया एंड आर स्वॉलोड. अब जो सलाइवा है वो भी नॉर्मल हैबिटेंट्स, वो नहीं है कि माइक्रोब्स वहाँ जाके बैठ जाएंगे, ठीक है. तो डेड माइक्रोब्स जो हैं फ्लश हो जाते हैं, या वो स्वॉलो कर लिए जाते हैं या फ्लश हो जाते हैं, तो वहीं वो मर जाते हैं. सो गट सिक्रीशंस, जो आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम है उसका जो गट सिक्रीशंस है, लाइक बैक्टीरिया रीचेज द गट एंड किल्ड बाई. अब आपका जो स्टमक है उसमें क्या होता है, नॉर्मली HCl होता है, आपने पढ़ा है गैस्ट्रिक जूसेस में HCl होता है. तो HCl क्यों हम बोलते हैं कि HCl होना चाहिए, पानी नहीं पीना चाहिए, ताकि वो HCl जो एसिडिक एनवायरनमेंट बनाता है गैस्ट्रिक एरिया में, वहाँ पे क्या होता है कि बैक्टीरिया आपके जितने भी बैक्टीरिया अगर फूड से आए हैं, किसी भी वजह से आ गए हैं, तो वो किल्ड हो जाए. तो बैक्टीरिया रीच द गट एंड किल्ड बाई HCl एंड प्रोटियोलाइटिक एंजाइम ऑफ गैस्ट्रिक जूसेस, दे आर कैपेबल ऑफ किलिंग द माइक्रोब्स. ए बैक्टीरिया रीच लार्ज इंटेस्टाइन, दे आर अटैक्ड बाय गट माइक्रोब्स. अगर वो लार्ज इंटेस्टाइन किसी तरह से स्टमक में नहीं मरे, तो लार्ज इंटेस्टाइन पहुँच गए, तो वहाँ पर भी वो माइक्रोब्स जो हैं मर जाएंगे. बाइल में भी, जैसे बाइल कहाँ होता है, आपका लीवर और बाइल डक्ट आपने देखा है. इट इज़ एल्कलाइन सिक्रीशन ऑफ द लीवर दैट चेक्स द ग्रोथ ऑफ फॉरन बैक्टीरिया ऑन द पार्शली डाइजेस्टेड फूड. फिर आपके टीयर्स यानी आंसू, सलाइन वाटर, वो आपका क्या होता है, नमकीन आंसू होता है. तो सलाइन फ्लूड सिक्रेटेड बाय लैक्रिमल ग्लैंड, तो टीयर्स कहाँ से आते हैं, लैक्रिमल ग्लैंड से. उनके अंदर लाइसोसोमल एक्टिविटीज़ होती हैं जो आई इन्फेक्शन को प्रोटेक्ट करते हैं. सेरेमिन, इट ट्रैप्स एंड किल्स द बैक्टीरिया. वेजाइनल बैक्टीरिया, जैसे सर्टन बैक्टीरिया रिलीज करते हैं लैक्टिक एसिड, वो भी आपका बैक्टीरियाज को डिस्ट्रॉय करते हैं. तो सम पैरासाइट्स वे थ्रू द सिक्रीशन, एग्जाम्पल हुक वर्म. तो फिर भी कुछ ना कुछ ऐसे बैक्टीरियाज या पैरासाइट्स होते हैं जो चले जाते हैं बॉडी के अंदर, जैसे हुक वर्म होता है. तो इंटरनल डिफेंस ऑर्गेनिजम्स में क्या है, बॉडी इंटरनल डिफेंस मैकेनिज्म इज कैरिड बाय WBC, माइक्रोफेजेस, इन्फ्लेमेटरी रिएक्शंस, फीवर एंड इंटरफेरॉन्स, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एंड नेचुरल किलर सेल. WBC ड्यूरिंग इन्फेक्शन, WBC इंक्रीज इज एंड डिस्ट्रॉय द कल्प्रिट. तो कभी भी इन्फेक्शन होगा तो WBC क्या करेगा, आपके जितने भी कल्प्रिटों का मतलब जिसने इन्फेक्शन किया है, ठीक है, जिसने कुछ गलत किया है, तो WBC उन बैक्टीरिया, वायरस, माइक्रोब्स को डिस्ट्रॉय करेगा. ड्यूटल ल्यूकोसाइट इज 4,000 to 11,000 पर क्यूबिक mm ब्लड आउट ऑफ दीज 50 to 70. तो मोस्टली क्या है, WBCs जो हैं 50 से 70% उसमें आपके न्यूट्रोफिल्स होते हैं, 20 से 40% लिम्फोसाइट्स होते हैं, बहुत कम यानी 2 से 8% आपके मोनोसाइट्स होते हैं, उससे भी कम इसिनोफिल्स होते हैं. सो सबसे कम होते हैं आपके बेसोफिल्स. तो सबसे ज़्यादा कौन है, न्यूट्रोफिल्स, और सबसे कम होते हैं आपके बेसोफिल्स, ठीक है. WBC क्रीप आउट ऑफ द कैपिलरी बाय अवॉइड मूवमेंट इनटू इंटरसेलुलर स्पेसेस इफ देयर इज इन्फेक्शन. द प्रोसेस इज कॉल्ड डायपेडेसिस. तो ये एक नंबर के डेफिनेशन में भी आ सकता है कि WBC आपका कैपिलरी से निकल के अवॉइड मूवमेंट करता है इनटू इंटरसेलुलर स्पेसेस अगर वहाँ पे कोई इन्फेक्शन है. WBCs आर एक्चुअली अ होल कलेक्शन ऑफ डिफरेंट सेल्स दैट वर्क टुगेदर. तो WBCs क्या है, ये ऐसे जितने सेल्स हैं उसमें WBCs के अंडर आते हैं, जो आपका मेन वर्क क्या है, एम क्या है या वर्किंग क्या है उनका, डिस्ट्रॉय करना बैक्टीरियाज एंड वायरसेस को. दो तरह के हैं, ग्रैन्युलोसाइट्स और ए ग्रैन्युलोसाइट्स. तो ग्रैन्युलोसाइट्स में आते हैं सिनोफिल, न्यूट्रोफिल एंड बेसोफिल.
ए ग्रैन्युलोसाइट्स में आते हैं मोनोसाइट्स एंड लिम्फोसाइट्स, जिसमें ए ग्रैन्युलोसाइट्स मतलब उनके ग्रैन्यूल्स में, उनके साइटोप्लाज्म में कोई भी ग्रैन्यूल्स नहीं होते, ए ग्रैन्युलोसाइट्स। ठीक है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ डब्ल्यू बी सीज क्या है? न्यूट्रोफिल्स हैं, दे आर 50-60% ऑफ द सेल, दे हैव फाइन डस्ट लाइक पार्टिकल लाइक पर्पलिश स्टेन, टिश्यू है सेल डैमेज्ड बाय द इन्वेडिंग माइक्रोब्स, रिलीज कंटेन केमिकल्स कॉल्ड कीमोकाइंस दैट अट्रैक्ट न्यूट्रोफिल्स फ्रॉम द ब्लड एंड देन गल्फ एंड डाइजेस्ट द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन्फेक्टिंग द बॉडी टिश्यूज कॉल्ड फेगोसाइट्स एंड द प्रोसेस इज कॉल्ड फेगोसाइटोसिस। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, फेगोसाइटोसिस क्या है वो इंपॉर्टेंट है, जिसमें क्या है अट्रैक्ट करेगा न्यूट्रोफिल्स, एनगल्फ करते हैं, एनगल्फ मतलब खा जाते हैं और डाइजेस्ट करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन्फेक्टिंग बॉडी टिश्यूज, उनको खाने का ख़त्म करने का जो प्रोसेस है वो फाइगोसाइटोसिस होता है। फाइगोसाइटोसिस में मेम्ब्रेन ऑफ फाइगोसाइट इन्वेजिनेट्स एंड एनक्लोज द बैक्टीरियम, जैसे आपके अमीबा का अगर आप स्ट्रक्चर याद करें तो डाइजेस्ट कैसे करता है फूड, आसपास एक लेयर बनाएगा फूड के आसपास, वो क्योल बनेगा फिर उसके बाद अंदर लेके जाएगा और वो डाइजेस्ट करता है, तो सेम काइंड ऑफ अ थिंग। मेम्ब्रेन ऑफ फैगोसाइट क्या करती है, थोड़ा सा बढ़ेगी, एनक्लोज करेगी बैक्टीरियम को इन अ वैक्यूल कॉल्ड फैगोसोम एंड द वैक्यूल जो है इन्फ्यूज कर देगा लाइसोसोम को और बनाएगा फैगोलाइजोम। न्यूट्रोफिल मे एनगल्फ इफ द न्यू एंट्री ऑफ ऑर्गेनिज्म इज देयर एंड इट इज ट्रैप्ड बाय अनदर फाइगोसाइट सेल नोन एज मैक्रोफेजेस। अब न्यूट्रोफिल आएगा, न्यूट्रोफिल भी एनगल्फ करेगा और न्यू एंट्री अगर ऑर्गेनिज्म आएगी तो फिर न्यूट्रोफिल लेगा उसको और वो ट्रैप करेगा फेगोसाइट सेल से और वो माइक्रोफेजेस कहलाता है। एंड बेसोफिल क्या करेगा, ये कितना है हमने पढ़ा भी था, 0.05% ऑफ द ल्यूकोसाइट्स है एंड दे रिलीज हिस्टामिन, बेसोफिल हिस्टामिन केमिकल रिलीज करना शुरू करेगा एंड दे प्लेज मेजर रोल इन इन्फ्लेमेटरी रिएक्शंस। बेसोफिल सिक्रीट हेपेरिन, वो हेपेरिन भी सिक्रीट करेगा दैट प्रिवेंट क्लॉटिंग ऑफ ब्लड इन इंटैक्ट ब्लड वेसल्स एंड दिस कैन प्रिवेंट क्लॉट सेटिंग्स इन हार्ट एंड प्रिवेंट अटैक, तो इसकी वजह से हार्ट अटैक प्रिवेंट हो जाएगा। इसेनोफिल्स क्या करेंगे, दे फॉर्म 1.5% ऑफ ल्यूकोसाइट, डिफेंड अगेंस्ट द लार्ज पैरासाइट्स एग्जाम्पल ब्लड फ्लूक एंड दे सिट ऑन द पैरासाइट सर्फेस एंड डिस्चार्ज डिस्ट्रक्टिव एंजाइम्स, दे रिलीज हिस्टामिन एंड इनहिबिट मास्ट सेल रिड्यूस एलर्जिक रिएक्शंस। मोनोसाइट्स, दे आर द मोटाइल ओकेजनली सो फेगोसाइटिक एक्टिविटी, दे सर्कुलेट इन द ब्लड फॉर फ्यू आवर्स एंड माइग्रेट इन द टिश्यू। तो इसेनोफिल कितना है, 1.5% ऑफ ल्यूकोसाइट्स है, डिफेंड करेगा बड़ी बड़ी पाइस पैरासाइट्स को, तो डिफेंड करेगा ये ब्लड फ्लूक्स को, दे सिट ऑन द पैरासाइट सर्फेस एंड डिस्चार्ज डिस्ट्रक्टिव एंजाइम एंड दे रिलीज हिस्टामिन एंड इनहिबिट मास्ट सेल एंड रिड्यूस एलर्जिक रिएक्शंस। मोनोसाइट्स, दे आर द मोटाइल एंड ओकेजनली शो फैगोसाइटिक एक्टिविटी, दे सर्कुलेट इन द ब्लड फॉर फ्यू आवर्स एंड माइग्रेट इन टिश्यूज। नेक्स्ट वन इज मैक्रोफेजेस, मैक्रोफेजेस मीन्स बड़ा, मैक्रो इज बिगर, इट इज़ इरेगुलर 25-50 mmHg, इट हैज़ लार्ज ओवॉइड न्यूक्लियस एंड इट हैज़ मोर माइट्रोकॉन्ड्रिया लाइसोजाइम्स एंड न्यूट्रोफिल्स, इट इनगल्फ्स मोर देन 100 बैक्टीरियाज बिफोर इट डाइज। सो मरने से पहले, अपने आप को डिस्ट्रॉय करने से पहले ये कितने ले लेता है बैक्टीरियाज, 100 बैक्टीरियाज इकट्ठा ले सकता है। तो मैक्रोफेजेस दो तरह के हैं, एक तो है फिक्स्ड, फिक्स्ड कहाँ कहाँ पे है, लंग पे है, लीवर पे है, रीनल पे है, ग्लोमेरुलाई पे है एंड ब्रेन पे है, कनेक्टिव टिश्यूज पे है, और सेकेंड है वॉन्डरिंग टाइप जो चलते रहता है। तो आप देख सकते हैं कि हमारे जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, बॉडी पार्ट्स हैं, बॉडी ऑर्गन्स हैं, उनमें मैक्रोफेजेस हैं जो बहुत ही पावरफुल हैं, जिसकी वजह से हम बचे हुए रहते हैं। सो देर इज़ नो नीड टू गेट टेंस्ड अबाउट इन्फेक्शंस, तो वो अपने आप ख़त्म हो जाती हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मैक्रोफेजेस फंक्शन, मैक्रोफेजेस फैगोसाइटोस माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड इनर्ट पार्टिकल्स, दे प्रोसेस एंटीजन टू इम्यून कॉम्पिटेंट सेल, दे डिस्ट्रॉय ओल्ड आरबीसी जो पुराने हो गए हैं उनको डिस्ट्रॉय करेगा, इनिशिएट कैटाबॉलिज्म ऑफ HB, सिक्रीट करेगा ILN1 टू फाइट अगेंस्ट जो जितने भी केमिकल्स हैं वो रिलीज करेंगे। लिम्फोसाइट्स आर ए ग्रैन्युलोसाइट्स, द न्यूक्लियस ऑक्यूपाइज एंटायर सेल, द डायमीटर इज 6-18 mm डायमीटर। लिम्फोसाइट्स मेक 30-40% ऑफ ऑल जो पूरे ल्यूकोसाइट्स में सबसे ज़्यादा आपका लिम्फोसाइट काम आता है। और ल्यूकोसाइट्स भी दो तरह के हैं, एक बीटा सेल है एक टी टेल सेल, बी सेल्स जो है मेच्योर होते हैं बोन मैरो के अंदर एंड टी सेल जो होते हैं थाइमस के अंदर, दैट इज़ वाई वी सेड कि
जो न्यू बॉर्न बेबीज हैं उनके लिए थाइमस बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर नहीं है तो वो मर सकते हैं. बी सेल व्हेन स्टिमुलेशन मैच्योर इनटू प्लाज्मा सेल, दी सेल प्रोड्यूस एंटीबॉडीज. जब वो मैच्योर हो जाएंगे प्लाज्मा सेल्स बन जाएंगे, ये एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करेंगे. स्पेसिफिक बी सेल्स बिकम स्पेसिफिक जर्म्स व्हेन जर्म इज प्रेजेंट इन द बॉडी. तो बी सेल क्लोन इटसेल्फ, क्लोन मतलब कि और ज़्यादा रिपीट होगा, बनता रहेगा एंड प्रोड्यूस करेगा एंटीबॉडीज. टी सेल क्या करेगा, टी सेल को हम किलर सेल भी कहते हैं, ये किल करता है वायरसेस को. दो तरह के हैं, हेल्पर टी सेल, सप्रेसर टी सेल. तो लिम्फोसाइट्स हैंडल बैक्टीरिया एंड वायरल इन्फेक्शन. So this is it and very interesting topic. I hope you enjoyed this. Thank you so much. We'll see you next. And please help others by sharing this video. And if you have any doubts, anything related to this or MSEDFSM, please comment. We'll surely give you answers. Thank you so much. Take care. Bye-bye. Stay safe. Stay protected.